अंधेरी रेलवे स्टेशन में आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ। स्टेशन दिखाने जा रहा हूँ। आ चुकी हूँ प्लेटफार्म नंबर 1। प्लेटफार्म नंबर 1 पे जैसा कि आप सभी वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं, अंधेरी रेलवे स्टेशन प्लेटफार्म नंबर 1 पे मैं हूँ और मैं प्लेटफार्म नंबर आपको देख सकता है। प्लेटफार्म नंबर देखिए, प्लेटफार्म नंबर देखिए कितना बड़ा ये सामने से जो देख रहे हैं टिकट घर है। आप लोगों को नजदीक से मैं दिखाने जा रहा हूँ। दोस्तों ये कहाँ पर है चल रहा है, आप लोग देख सकते हैं सामने से आज तक चल रहा है। आप लोग इस साइड से चलते हैं आगे की तरफ। इधर साइड भी टिकट घर है। आप लोग जैसा कि इस वीडियो के माध्यम से देते हैं, मैंने आप लोगों को प्लेटफार्म नंबर 2 दिखाने जा रहा हूँ। दोस्तों जैसा कि आप सभी वीडियो देख रहे हैं, प्लेटफार्म नंबर 2 पे मैं आ चुका हूँ। प्लेटफार्म नंबर 2 तो साइड है, 2 और 3 उस साइड है जैसा कि आप सभी देख रहे हैं। प्लेटफार्म नंबर 3 है। ये सब लोगों को दिखा रहे हैं। ये प्लेटफार्म नंबर 4 हम दिखा रहे हैं। इधर हम आते हैं, इधर प्लेटफार्म नंबर 5 ट्रेन जाने वाली है। आगे से हम नेक्स्ट प्लेटफार्म में जाने जा रहे हैं, 6वें प्लेटफार्म। हाँ मी पण तेच बघितलं।
छः सात जा रहा हूँ दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं ज़्यादा मात्रा में कोशिश करेंगे इसके सामने इस वीडियो में देखना है, वीडियो की देख करते ना होगी आप लोगों को नेक्स्ट प्लेटफार्म नंबर दिखाने वाला हूँ, यानी 7 के बाद 8वां प्लेटफार्म नंबर में दिखाने वाला हूँ दोस्तों। आप इस वीडियो में बड़ी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। सेक्शन बनाना नंबर 8 और 9 दिखाने वाला हूँ। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं यहाँ मैं पहुँच चुका हूँ 8 और 9 प्लेटफार्म नंबर पे। मैं आप लोगों को कोशिश कर रहा हूँ। प्लेटफार्म नंबर और मैं आप लोग को दिखाऊँगा वीडियो को इतना मेहनत बनाने के बाद आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट
नहीं करेंगे तो मेरे वीडियो बनाने का कुछ मतलब ही नहीं रह जाएगा। नहीं बोल अरे आगे पाकिस्तान ये इधर बाहर गए कुरु माता ईस्ट रेलवे प्रोजेक्शन हाउस और सपने वो नहीं जो हम सोते समय देखते हैं, सपने वो हैं जो हम सोने ना दें। ये लिखा है दोस्तों। जैसा कि यहाँ पर मेडिकल स्टोर आप सभी देख रहे होंगे। यहाँ प्रवेश यानी उनकी है। यहाँ की दोस्तों ये रास्ता को निकला है बाहर जाने के लिए। दोस्तों घर से मैं यहाँ पर आप देख सकते हैं बाहर निकलने का रास्ता कार्य चल रहे हैं। दोस्तों जैसा क्या वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं यहाँ पर स्टेशन पर ये देखिए चल रहा है। आ रहे हैं आप सभी को देता है आप लोगों को एक और दो प्लेटफार्म को सिखाया है। मैं इससे भी चलता हूँ एक और दो प्लेटफार्म नंबर निकालता हूँ दोस्तों। जैसा कि इस साइड एक है, इस साइड प्लेटफार्म नंबर 2 है। हम आप लोगों को नज़दीक से दिखा सकते हैं अंधेरी का नज़ारा। दोस्तों जानते हैं कि आप लोग मेरा वीडियो शेयर नहीं करेंगे। एक प्लेटफार्म नंबर जैसा कि आप लोग को अच्छी तरह से दिखाई दे दिया और
ये देख सकते हैं अंधेरी लिखा है प्लेटफॉर्म नंबर 2 और देख सकते हैं मेट्रो रेल जा रही है इस साइड में मेट्रो रेलवे भी जाती है यहाँ पर दोस्त हैं आप सभी जैसा कि मेट्रो रेलवे का लाइन यहाँ पर है दोस्त मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए ये मेट्रो रेल है मेट्रो ट्रेन दोस्तों आप सभी देख रहे हैं ये